दोस्तों आज आपको बताते हैं आगामी 24 घंटों का मौसमी हाल। अगले 24 घंटों के दौरान बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा और पूर्वी उत्तर प्रदेश में कुछ जगहों पर बारिश और आकाशीय बिजली की उम्मीद है। नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और सिक्किम में व्यापक बारिश हो सकती है। तेलंगाना, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक और महाराष्ट्र के कुछ जगहों पर आज हल्की हल्की बारिश देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ मुंबई, हैदराबाद, बेंगलुरु के साथ कोलकाता में बारिश की संभावना है, लेकिन दिल्ली आज गर्म ही रहेगी। दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मानसून के पूर्वोत्तर भारत तक पहुंचने की उम्मीद है। लगभग 48 से 72 घंटे बाद मानसून कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कुछ और हिस्सों में पहुंच जाएगा। उत्तरी राजस्थान और इसके सटे इलाकों पर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र देखा जा सकता है। मध्य प्रदेश के मध्य भागों में एक और चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। तेलंगाना और रायसीमा होते हुए इस प्रणाली में एक दक्षिण पश्चिम में ट्रक फैली हुई है। एक और मध्य प्रदेश के बिहार तक भी आज चक्रवात का असर देखा जा सकता है। दोस्तों हवाओं के साथ तूफान आने की उम्मीद है। अगले 24 घंटों के दौरान मानसून पूर्वोत्तर के मध्य प्रदेश से बिहार तक की एक तरफ सीमा होती है, उसके अंतर बढ़ेगा। असम, मेघालय और इसके आसपास के इलाकों में भी एक चक्रवाती हवाओं का आज रुख देखा जा सकता है। जिस प्रकार का मानसून आने का दबाव है, आज हल्की हल्की हवाओं के साथ साथ बारिश होगी। हो सकता है कुछ इलाकों में बारिश की जो संभावना वो तेज हो सकती है। दोस्तों अरब सागर और इसके सटे लक्षद्वीप पर एक चक्रवात आज देखने को मिलेगा, जिसमें पिछले 24 घंटों के दौरान जो मौसम दर्ज किया गया है उसमें मेघ गर्जना के साथ साथ त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और मिजोरम में हल्की बारिश देखी गई है। मध्य महाराष्ट्र, विदर्भ और मराठवाड़ा के साथ कर्नाटक, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के आंतरिक हिस्सों में हल्की बारिश देखी जा सकती है। महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में लू की स्थिति खत्म हो चुकी है, जबकि राजस्थान, मध्य प्रदेश में अभी लू की स्थिति बनी हुई है और टेम्परेचर 48 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। धन्यवाद। सब्सक्राइब जरूर करें।